सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल मेडिसिन किंग। दोस्तों, आज हम स्पैरोवेंट 250 mg टैबलेट के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम इस टैबलेट की पूरी जानकारी आपको देंगे, इसके साइड इफ़ेक्ट, इसके डोजेस क्या हैं, आप इसका इस्तेमाल किन इन्फेक्शन में कर सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। सो गाइस, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि जो वीडियो अपलोड करते हैं हम सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिएगा, इस वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो वैसे यहाँ पर आप देखेंगे स्पैरोवेंट की ब्रांडिंग है और 250 mg में प्रोडक्ट आता है और 250 mg 500 mg दोनों में आता है। यहाँ पर आप देखेंगे इसका कंटेनर सेफेलेक्सिम डिस्पर्सिबल टैबलेट और ये बहुत ही अच्छे फ्लेवर में है। यहाँ पर आप देखेंगे इस प्रोडक्ट को बनाती है यूनिवेंटिस और ये बहुत सी कंपनीज़ की भी मिल जाएगी, आपको सिप्ला की भी मिल जाएगी। अगर MRP के बारे में बात करेंगे तो 110 रुपये MRP है और यहाँ पर एक्सपायरी डेट देख सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो दोस्तों, यूजेस हैं बच्चों में होने वाले, जैसे कि साइनस की वजह से नाक का बंद होना या बार बार जुकाम होना या सिर में दर्द या बार बार छींके आना। इस प्रकार की अगर बच्चों को प्रॉब्लम होती है तो उन कंडीशन में आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करवा सकते हैं। और दोस्तों, किसी प्रकार का भी संक्रमण होता है बच्चों को, उसकी वजह से बुखार आ जाता है, सिर में दर्द होता है, बदन दर्द होता है, तो भी आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करवा सकते हैं। और इसके बेनिफिट देखे गए हैं, जैसे कि कान का बहना, कान का दर्द होना, निमोनिया, टॉन्सिस या यूरिन इन्फेक्शन, स्किन की कोई भी इन्फेक्शन हो या किसी प्रकार का बैक्टीरियल संक्रमण या बार बार खांसी आती है या ब्रोंकोराइटिस की प्रॉब्लम होती है या फिर उनको गले में दर्द की वजह से टॉन्सिल्स हो जाते हैं, बुखार आता है, इस प्रकार की अगर आपको इन्फेक्शन दिखती है तो उन इन्फेक्शन में आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो कि सेफेलेक्सिम दोस्तों बहुत ही अच्छा काम करता है, चाहे वो त्वचा का रोग हो या फिर टॉन्सिल्स का हो या फिर जैसे कि मैंने बताया निमोनिया या साइनस की प्रॉब्लम, कान का संक्रमण होना, बुखार आना, इस प्रकार की अगर प्रॉब्लम होती है तो बहुत ही अच्छा ये प्रोडक्ट काम करता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके डोजेस क्या हैं। तो अगर आपका बच्चा 5 साल का है तो सुबह शाम एक टैबलेट देना है, सुबह एक टैबलेट शाम को, जिससे दोस्तों आपकी बच्चे की जो इन्फेक्शन मैंने बताई हैं, जो प्रॉब्लम बताई हैं, वो बिल्कुल 2 से 3 दिन में ही ठीक हो जाएंगी। आप इसको 3 दिन तक इस्तेमाल करें। अगर आपके बेबी की प्रॉब्लम ज़्यादा है तो 5 दिन तक भी आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। उससे पहले हम बताना चाहेंगे दोस्तों, अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अपनी मर्ज़ी से किसी भी दवा इंजेक्शन का आप बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें। जो भी वीडियोस होती हैं सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए होती हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो साइड इफ़ेक्ट होंगे, आपको दस्त लग सकते हैं, आपके बच्चे को मितली उल्टी आ सकती है, पेट में ऐंठन हो सकती है, इस प्रकार के आपके बच्चों को ये साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे इसके साइड इफ़ेक्ट, डोजेज़ मैंने बताए हैं, इसके यूजेस मैंने बताए। ये वीडियो आपको कैसा लगा? आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। धन्यवाद।